आप में से 99% लोगों को यह नहीं पता है कि जब भी आपके पुराने ईयरफोन के अंदर एक के अंदर आवाज नहीं आती है, आपको लगता है कि ईयरफोन अभी खराब हो चुके हैं। नए लेने की सोच रहे हो तो रुक जाओ, बस अपने फोन में सेटिंग में आना है। एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शंस के अंदर आपको यहाँ पे मोनो ऑडियो की सेटिंग ऑन करनी है और ये ऊपर लेवल को अगर आपने बाय मिस्टेकनली लेफ्ट या फिर राइट में अलाइन कर दिया है तो सेंटर में आपको सेट कर देना है। आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। जैसे आपने नए ईयरफोन लिए हो तो बिल्कुल नए जैसी आवाज हो जाएगी।